स्किल इंडिया यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये आप देख रहे हैं JBL GO प्लस ब्लूटूथ स्पीकर, काफ़ी खूबसूरत है, रेड कलर का। ये है JBL की ब्रांडिंग। बहुत ही छोटा और हल्का है। यहाँ पर आप देख रहे हो GO और यहाँ पर आपको चार्जिंग का सॉकेट दिया हुआ है जिसे आप मोबाइल चार्जर के थ्रू भी चार्ज कर सकते हो। और इसके साथ कोई चार्जर नहीं आता है, सिर्फ स्पीकर आता है और डेटा केबल आता है। या आप ऊपर कुछ दिए हुए बटन्स है, इसे एक प्रेस के साथ ऑन कर सकते हो। यह है ब्लूटूथ के लिए और ये वॉल्यूम लो, वॉल्यूम हाई और ये सॉन्ग मूव करने के लिए। नेक्स्ट ये आगे की तरफ दिए हुए JBL की ब्रांडिंग वाइट कलर में और कुछ नीचे दिया हुआ है प्रोडक्ट्स डिटेल, जो कि मैं भी पढ़ नहीं पा रहा हूँ, एकदम छोटे अक्षरों में लिखा है। आप फिनिशिंग देख सकते हो, काफ़ी खूबसूरत है और बहुत ही अच्छा है। कलर भी काफ़ी उम्दा लग रहा है। मुझे इसकी फिनिशिंग और क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। वैल्यू फॉर मनी कह सकते हैं। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, तब मुझे ये 2300 में पड़ा था और मैं आज इसका रिव्यू कर रहा हूँ क्योंकि मुझे भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतना अच्छा स्पीकर निकलेगा। इसकी चार्ज होने में लगभग 2.5-3 घंटे का वक्त लेता है और आप इसे 3.5 या 4 घंटे तक कभी कभी बजता है ये स्पीकर प्ले टाइमिंग। आप देख सकते हो एक साइड में चार्जिंग का पोर्ट लगा है और ऊपर कुछ बटन दिए हैं या और नीचे कुछ भी नहीं है। फिनिशिंग होल्ड करने में काफ़ी अच्छा है और इसकी ग्रिप भी बहुत अच्छी है। ये स्लिप नहीं होता है हाथ से। आप इसे ख़रीदने का मन बना रहे हो तो बिना किसी देरी के आप इसे ज़रूर ख़रीदें क्योंकि ये बहुत अच्छा है, वैल्यू फॉर मनी। तो चलो बिना किसी देरी के इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। एक हेडफोन ज़रूर लगा सकते हो आप अगर आप चाहते हो तो चलो शुरू करते हैं। I never saw it coming, I couldn't read the signs. I don't know why I left you in this time, I must be blind. I guess I couldn't trust you, cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind. Cause of you, I'm wired up, I don't want you, it's time for you to go. Oh,
दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।